क्या आप भी एज देखकर बच्चों को बुखार की दवा देते हैं? बच्चों की दवा की डोज उनकी एज के हिसाब से नहीं बल्कि उनकी वेट के हिसाब से तय होनी चाहिए। थोड़ी सी भी ओवरडोज बच्चों की नाजुक किडनी और लीवर को अंदर ही अंदर डैमेज कर सकती है। बच्चों की 4 सबसे कॉमन और खतरनाक दवाओं का पूरा सच जानने के लिए बायो में दिए गए यूट्यूब लिंक पर अभी क्लिक करें। बच्चों की दवाओं का ये सच हर एक पेरेंट्स को जरूर पता होना चाहिए।